सर्दी खांसी हुई तो एंटीबायोटिक्स खा लो। सिंपल ना? लेकिन रुको, ये गलती ऑलमोस्ट हर कोई करता है। देखो, हर खांसी का मतलब बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होता और हर इन्फेक्शन का मतलब एंटीबायोटिक्स खाना शुरू कर दो, ये भी नहीं होता। ज्यादातर खांसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से होते हैं और वायरस पे एंटीबायोटिक्स बिल्कुल भी काम नहीं करते। ऐसे में जब आपको जरूरत नहीं है तब भी आप अगर एंटीबायोटिक्स खा लेते हो तो जो बैक्टीरिया आपके अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट है वो म्यूटेशन करके उस एंटीबायोटिक्स के खिलाफ रेजिस्टेंस डेवलप कर लेंगे। मतलब फ्यूचर में जब आपको सच में एंटीबायोटिक्स की जरूरत होगी तब वो एंटीबायोटिक्स काम ही नहीं करेगा। तो इसका सोल्यूशन क्या है? क्या करना सच में सही है? नंबर 1, पानी ज्यादा पियो, कीप योर बॉडी वेल हाइड्रेटेड। नंबर 2, स्टीम इनहेलेशन ले लो, जिससे आपको आराम भी मिलेगा और आपका गला साफ भी होगा। नंबर 3, अगर जरूरत लगे तो विटामिन सी टैबलेट खा सकते हो, ये आपकी इम्यून सिस्टम को सपोर्ट करता है। नंबर 4, ऐसा खाना खाओ कि जो डाइजेस्ट करने के लिए इजी हो, और रेस्ट करो। एंड सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट, आपकी मम्मी जो आपके लिए गर्म काढ़ा बना के देगी उसे चुपचाप पी लो, क्योंकि वही सबसे ज्यादा इफेक्टिव होता है। बस सिंपल होम केयर से ज्यादातर वायरल खांसी ठीक हो जाती है। एंटीबायोटिक्स तब लो जब डॉक्टर चेक करके बोले या सच में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो। नेक्स्ट टाइम जब आप अपने दोस्तों के बीच में एक्सपर्ट बनोगे तो याद रखना किसने बताया था। आपका डॉक्टर दोस्त, और ये दोस्ती बढ़ाने के लिए मुझे फॉलो कर लो।